हाय फ्रेंड्स नमस्कार जय जगन्नाथ पुणी गोटे वीडियो को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। तो फ्रेंड्स आज वीडियो स्टार्ट हो गला। तो आज आम कंफर्टर सफा करवा। तो कंफर्टर मुझे फास्ट टाइम सफा करी इंस्ट्रक्शन पढ़ी की सफा करुँची आगुरी के सफा करनी मीनस आगुरी मुझे कंफर्टर के यूज करनी। तो आपण मैंने जानते वंस माने खराब माने अपरिष्कार होगला पर घोड़ी होगा माने भल लगे। तो भावुची आज सफा करदेवी आपण मानक मोर एक्सपीरियंस शेयर करी। एक्चुअली इंस्ट्रक्शन अनुसार मुझे पढ़ी करी तापर कौन हो कौन नहीं सेटा भी देखा। एक्चुअली माने डर डर लगुच ये वंश सफा कर सारापर आपण मैंने देखिए भीतर जो जहाँ भी तुला फुला जहाँ भी थाए से मेंढा मेंढा हो जाए सेटा गोटे डर लगुच सफा कले सेमती होनी। तो तथापि इंस्ट्रक्शन चलो प्रथम पढ़ी नेबा तापर सफा करवा। फ्रेंड्स यहाँ हूँ मोर कंफर्टर या ही सफा करार अच्छी। तो यहाँ तार इंस्ट्रक्शनटा ये लिखाही। तो यहाँ कौन लिखाही चलते पढ़िया। तो यहाँ लिखाही वाश केयर इंस्ट्रक्शन वाश 40 डिग्री सेल्सियस डू नॉट ब्लीच ट्रम्बल ड्राई इन शेड डू नॉट आयरन। तो एतिकी ही लिखाही। तो या वाशिंग मशीन सफा करी बोली भावुची देखा जाऊ डर भी लगुच। चलते सफा करवा। तो फ्रेंड्स मुझे ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन ने ही सफा करी। तो या प्रथम मु भरी नौची एमती ही जमती आम कपड़ा भरे। तो कपड़ा जमती भरे सेमती भरी नौची। तो फ्रेंड्स पानी एवं भरी है से माने सफा सारापर मुझे देखी तापर सुखेबी सुखे सारापर आपण मानक देखी। आ खाली इजी पकई कौन भी आउ कि माने माने वाशिंग डिटर्जेंट पाउडर कि लिक्विड किसी पकईनी कारण इजी वाशिंग केवल करी आ कि पकईनि कारण से भी किसी लिखा ही नहीं जानती। तो मुझे खाली इजी कारण विंटर कपड़ा भी केवल इजी वाशिंग करे। तो इजी वाश यहाँ करुँची देखा जाए कौन हो। तो फ्रेंड्स सफा सफी हो गला। चलते चेक करवा आमर माने कंफर्टर ठीक अच्छी नहीं। तो फ्रेंड्स कंफर्टर तो सफा हो सारे स्पिन भी हो सारा आबे नहीं सुखेबार अच्छे आई तो इंस्ट्रक्शन अच्छी छाई सुखेवाई। तो एबे समय हो गला माने 4:30 संध्या बेल समय। तो मुझे छत उपर बेस खरा ही नथिबो। तो छत उपर या सुखेकी आसबे तापर देखा यार भितर जो तुला गुड़ाक से गुड़ाक सब माने भलर अच्छी कि मुना मुना हो। तो फ्रेंड्स ये पूरा छाई अच्छी। तो छाई रे ही पूरा सुखईदेली। और देखो फ्रेंड्स किसी भी है। फ्रेंड्स कंफर्टर जो डर था एक्चुअली इंस्ट्रक्शन अनुसार मुझे माने सफा कली पूरा भल ही अच्छी जमती किणला समय थी सेमती ही अच्छी। तो नेक्स्ट कंफर्टरटा मुझे सफा करने को मत किसी डर लगे कारण गोटे सफा कर गोटे थी डरिकी सफा करनी। ये सिंगलटा करी डबलटा अच्छी। तो होगला सफा किसी भी खराब लगे मत डर था जब खराब हो ये मत पार्टी करेंगे कौन भी सफा करूँ कौन करूँ एमती ही किसी पार्टी करते। तो किसी नहीं पूरा भल अच्छी। तो कंफर्टर सफा करदेली वाशिंग मशीन में। तो ए रिलैक्स। तो फ्रेंड्स आपण मैंने जदि कंफर्टर शीत दिन सरी माने खरा दिन आसीगला एबे तो सब सफासफी करके रखा टाइम हो गला। जदि सफा करने चाहते माने बिंदास सफा करूँ वाशिंग मशीन में किसी भी प्रॉब्लम हेनी। तो फ्रेंड्स आज वीडियो जब भल लगी वीडियो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दिखाओ गोटे नया वीडियो सहित से पर्यंत जय जगन्नाथ।